जगदलपुर। तो आज हमारे साथ आज भर में हम लोग का साथ देगा हम लोग का 150 और मेरे साथ हैं अभी कैमरा में किसी देव भैया। तो चलो चलते हैं, आज जहाँ भी जाएंगे आज का लोकेशन देखने को मिलेगा। बाकी वीडियो को एंजॉय करते रहिए। हम पहुंचे हैं नारायणपाल गांव में और यहाँ से चित्रकूट की जो दूरी है 1 किलोमीटर है और यहाँ हम लोग स्कूल में रुके हैं। यहाँ का व्यू बहुत ही अच्छा है, तो आप देख सकते हैं इसका नज़ारा बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। तो यहाँ सब जाने के बाद आप आगे जाएंगे फिर वहाँ देखेंगे चित्रकूट वाटरफॉल, आप नज़ारा देख सकते हैं। आगे चलते हैं चित्रकूट वाटरफॉल और देखते हैं वहाँ का नज़ारा क्या है। वाटरफॉल पहुंच गए हैं। क्या है सामने साइड से गए थे तो ना उधर बंद था कोरोना के कारण, तो जस्ट हम लोग नारायणपाल से अंदर होते हुए आए हुए हैं। तो ये भी देखते हैं यहाँ का व्यू क्या है क्या नहीं, तो बने रही हमारी इस वीडियो के साथ। मज़ा आ रहा है देखने के लिए, मज़ा आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है। अगर सामने से अगर खुला होता तो और भी मज़ा आता। आप लोग को दिखाने वाले हैं वाटरफॉल एशिया का सबसे टॉप का मतलब नंबर 1 एशिया का नियाग्रा भी कहा जाता है। नियाग्रा कहा जाता है या फिर एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात है। हाँ हाँ, पानी इतना ज़्यादा है कि हमारे पास मारते हुए पानी ले जा रहे हैं। हमारे पास भी ड्रोन की कमी है, बस जल्द ही पूरी हो जाएगी, वो भी नज़ारा देख लीजिए।
गया, आप लोग को दिखाते हैं नया दृश्य वो जलप्रपात। नज़ारा बहुत ही तेज कर रहा है, पानी बहुत भरा हुआ है लबालब, बहुत शानदार नज़ारा। यहाँ का नज़ारा देखेंगे, बड़ा अच्छा लगेगा आप लोग को। इतना सुंदर दिख रहा है, पूरा नज़ारा दिखा चित्रकूट